सॉरी फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माई चैनल एंड विद समृद्धि एंड एज यू नो मैंने शायद फर्स्ट वीडियो में इंट्रोडक्शन नहीं दिया होगा बट यार वो कट हो गई थी गलती से। सो मैंने उसका ना मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि मैं इसका सेकंड पार्ट बनाऊंगी बट यार अभी यही चीज़ बची है और ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है तो यार खुलना तो पड़ता है। तो मैंने इसके जो ब्यूटीफुल व्यू थे वो तो दिखा दिए थे जहाँ तक मुझे याद है, बट यार जहाँ तक अनबॉक्सिंग की बात आती है वो कट गई थी वीडियो। आई जस्ट कट अप द वीडियो सो हाँ हो गया, तो कोई बात नहीं गाइस, इट्स ओके। मैं ये सेकंड वीडियो बना रही हूँ तो एज यू कैन टेक मैं अपने वीडियो पर जाती हूँ, देन यू कैन सी द मैंने पार्ट बना लिया है तो आप उसे देख सकते हो आराम से। और ये मैंने कैमरा से बनाया और लास्ट ट्विस्ट भी मैं बता दूँगी आपको। सो लेट्स अनबॉक्स इट अप। सो इसे खोलते हैं। यार कितनी फंकी चीज़ है यार, कितनी क्यूट है, लाइक इट्स वाज सो। मैं आपको पूरा दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। ओह इसके अंदर कैंडी है। ओह या वाओ, ये तो मेरी फेवरेट है, मैंगो बाइट। चलो खा के देखते हैं। सो टेस्टी, वाओ आई लाइक इट। ओह हमें इसके अंदर एक लेटर भी मिला है। चलो इसे ओपन करते हैं, बाद में पूरी कैंडी खा जाऊंगी। सो ये है आई लव कैंडी, है ना, आई लव कैंडी। ओके तो हम इसे रखेंगे। सो गाइस एंड लास्ट ट्विस्ट था, आपको मुझे बताना है मेरा बर्थडे कब आता है, मंथ बताना है, ओनली मंथ। एंड मैं आपको हिंट दे देती हूँ कि वो जब स्कूल रीओपन होते हैं तब होता है, लाइक जब आप न्यू सेशन में आते हो तब होता है। ठीक है, डेट नहीं बतानी है आपको, बस बताना है कि कब। ठीक है तो बता देना, और ए से शुरू होता है, मैंने इतनी सारी हिंट दे दी तो बता देना। बाय गाइस एंड आई एम रियली सॉरी, मेरी गलती नहीं थी बट या सो आई एम सॉरी। तो बाय आज के लिए।